बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। माशाल्लाह ए मेरे बिजिस तोते ने दो, एक जोड़ा है तो माशाल्लाह अज मैं इन्होंने पालक पाई है। पालक जरा बड़े खुश हो खाते हो, तुम देख रहे हो खा रहे हैं पालक। तो जनाब अज तुहानू तोत्या की छोटी जी वीडियो 10-12 मिनट की बना के विखानी है। दोस्तों चैनल साडा भाई फिटनेस क्लब ना जी, चैनल सबसक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, दोस्तों शेयर करें जी। आओ तुहानू तोते की खेड विखाइए। खा लो खा लो खा लो, आजो मिठू मिठे मिठे पापा मुन्नू ना पता नहीं है बोलते थे दो दो साल बाद यार बनाना ये मिठू और लाड जाना मेरा मिठू। आजो खा लो पालक मिठे, पालक खा लो, पालक खा लो, आजो खा लो मेरा बेटा। चुली पिछा डर जानी, चुली पिछा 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 यार तेन मैं पैना मतलब ठुड्डा मार दे इधरों वीडियो बन लाना मतलब देना है क्या देना अक्सर कहा जाता है कि मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज है, लेकिन सच्चाई ये है कि मोहब्बत हो या अंडा ही था कौन ही था, ये तभी कामयाब होता है जब हम एक दूसरे के सामने अपनी पूरी सच्चाई के साथ इसे पाने का सही रास्ता चुने। लेकिन निखिल किसी भी कीमत पर रति से शादी करना चाहता। मियां मिठू पालक खा लो, आजो पालक खा लो, आजो तोती तुम भी पालक खा लो, आजो मादी खा लो आके, खा लो खा लो, खा लो खा लो खा लो, आजो पीछे आजो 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 जो पुलिस वर्दी पहनकर हाईवे पर लोगों से पैसे लूट रहे थे। सर जिस किराए के मकान में वो रहते हैं वहाँ लोगों को यहाँ पड़ा कि वो समस्तीपुर में रहने वाले। समस्तीपुर ठीक है, समस्तीपुर पुलिस हेडक्वार्टर उन दोनों का अभी ऑफिस हर महीने के पहले संडे इस बार सेकंड अप्रैल को। मियां मिठू आजो खा लो, आजो मिठे आजो, मिठे आजो, आजो मिठे आजो हेलो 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 ये खा लो मेरी रानी तोती खा लो मेरी रानी मेरी तोती खा लो। आजा मुंडा कर दे
इस बार टाटा IPL बाबू जियो सिनेमा पर पापा मैं बारिश के बाद ग्रोसरीज लॉन्ड्री भाई बंद कर दे मैंने थोड़ा ठंडी कर ले अच्छा अच्छा क्या कपड़े होता हूं मैं एकदम साफ और फ्रेश सारे बाल हो गए थे ऐसे ही चले नीचे तो आ पापा हाँ जी ये लो भाई तो आपके पास आ गया खाना खाना आपके पास आ गया हेलो जैसे गुलाब जामिया है जी एक पुत्र ए मोना ए पुत्र चुक्की जरा को इधर आओ तो चुक्की चुक के रखी चुक ए 2 मिनट चुक सीधा कर चल छाड़ दे मेरा पुत्र हाँ जी मेरे प्यारे बच्चों मिठू मीठे आजो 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 मीशो 9 रुपए डील्स मियाँ मिठू हमारे बजट में ये एनर्जी सेविंग एनर्जी सेविंग आपके बजट में बिजली के बिल को 30% कम करेगा ये पैसा बचाना तुमसे भी आगे है एप्पल प्रीपेड को अब ज्यादा कैरेमल ज्यादा टेस्टी यहाँ से फूलों वाला टाइप लगाया फिर भी गर्मी से पता चले ब्रो से फूल मत चुनो गर्मी में ठंडा चुनो वो वाला टाइप देश से खुशबू इससे चलो नवरत्न एक्टिव
tasty और fun. Himalaya Natural Glow No Face Wash ये चेहरे से डायरेक्ट और impurities हटाए ताकि आपका natural glow गुलाब से दिखे. अब हर चेहरा बिल्कुल खूबसूरत. ऊपर ठीक है अच्छा तुम्हें दरवाजा बंद कर नहीं थी पीना मिली पीना को भाई कौन ने मुझे पीना ले पापा तो नहीं मुझसे कुछ छुपा रहे हैं. ऐसी सुनने की शक्ति दो कि मैं दूर दूर की बातें सुन सकूं. मेरे सुनने की शक्ति 100 गुना बढ़ा दो, 1000 गुना बढ़ा दो. मैं यही तेरे साथ सुनूंगा. क्या बात कर रहे हैं? पीना ले निकालते वही काफी है सर. अब कौन है? नहीं सर, यही तो भाई. ये पीने ने कब आया है ओके ये नहीं कौन है? हमारे गाँव में ऐसे लोग जादू दिखाने आते हैं. इतना टाइम नहीं है. वापस तो नहीं लौटेगा. टर्मिनेटर. अरे सर, 1 महीने की गारंटी भी तो है. और 1 महीने बाद वापस हो जाए तो वापस करा लीजिएगा. क्या होता है? मतलब इसके बाद 10,000 और लगेंगे. 10,000 रुपीज? हाँ, डिस्काउंट में दे रहा हूँ आपको. खुदरी करिए नहीं, ये कैसे पता चलेगा? चेक कर सकते हो. अरे हाँ. रूबी. रूबी. अरे सर चली गई तो वापस क्यों बुला रहे हो?
साधारण पाउडर नहीं, सैनिटाइजर। इससे क्लिनिकली प्रूवन फॉर्मूला में है न्यूट्रल सुपर जो पैदा करने वाले कीटाणु को तुरंत मिटाए। मीठा खट्टा तीखा कुछ का चटपटा छन्नाटेदार पटाखेदार अद्भुत तुल्य ओ माय गॉड मजा ही ऐसा है असली कच्चे आम और चटपटे मसालों से बना ये है माजा आम पन्ना तीखा इमली टैंकी जुबान ढूंढ के लगाएगी आवाज घट कर जरा मौना आवाज घट कर मेरा है चल मुझे ना मैं करना नहीं करना मोना पिट्ठू